अरे किशन कन्हैया कहाँ है? तो हम आपको मिलेंगे वहाँ है जाके। किशन कन्हैया? हाँ, कोई भगत की मछली वाली वाली। नहीं, कोई नहीं। अभी तो किसी में तो दिल्ली में तो चल पेड़ में मिलेगी शाम को। अरे, अभी मेरी दिन को मोहब्बत है ना। शाम को है ना मुहूर्त। जाते ना आज। क्यों बैठे रहो? लेके जा रहे थे ना आप, ट्रैक्टर में लोगों को लेके जा रहे थे, आप खुद ही उतर रहे हो, ऐसा क्यों? मुझे क्या पता, आपको चलाना आता है तो लेके जाओ। ये क्या कर रहे हो? जीप से स्विमिंग पूल कौन बनाता है? वाह। हम्म।